Dear students, welcome to all of you. This is the third video of this chapter. In this video, we are going to learn the concept of law of variable proportions. Law of variable proportions, LVP, is one of the most important laws of production. LVP, law of variable proportion, एक most important law है production का. This law is also known as law of return, law of return to factor or return to a variable factor. Let's start. Law of variable proportion states that, ये क्या बताता है? As we increase quantity of only one input, keeping other input fixed, total product TP initially increase at an increasing rate, then at a decreasing rate and finally at a negative rate. ये लॉ ये बताता है कि जब हम क्या करते हैं क्वांटिटी को, वी इंक्रीज क्वांटिटी ऑफ ओनली वन इनपुट, जब हम एक इनपुट की क्वांटिटी को इंक्रीज करते हैं, कीपिंग अदर इनपुट्स फिक्स्ड, बाकी इनपुट्स को फिक्स्ड रखते हुए, इनिशियली, तो इनिशियली शुरू में प्रोडक्शन इंक्रीज होगा एट अ इंक्रीजिंग रेट पे, देन एट अ डिक्रीजिंग रेट पे और फाइनली एट अ नेगेटिव रेट पे. सपोज वन एकड़ लैंड है, शॉर्ट पीरियड में, क्योंकि ये लॉ किस में अप्लाई होता है, शॉर्ट रन में, लॉन्ग रन में ये लॉ अप्लाई नहीं होता. शॉर्ट रन में हम लैंड की सप्लाई को, लैंड को इंक्रीज नहीं कर सकते, लेकिन लैंड पे प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए वी कैन इंक्रीज द वेरिएबल फैक्टर. वेरिएबल फैक्टर में हम लेबर को बढ़ा सकते हैं. वन लेबर काम कर रहा था तो वन, वो 10 यूनिट्स प्रोडक्शन कर रहा था, हमने 1 से 2 कर दिए, डिविजन ऑफ वर्क, काम क्या हो जाएगा, दोनों में बढ़ जाएगा, जिससे प्रोडक्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा एट अ इंक्रीजिंग रेट पे, इनिशियली एट अ इंक्रीजिंग रेट पे. 2 से 3 किए, 3 से 4 किए, प्रोडक्शन इंक्रीज तो होगा बट एट अ डिक्रीजिंग रेट पे. फाइनली जब और लेबर लगा देंगे तो प्रोडक्शन बढ़ने की जगह क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा. दिस इज द लॉ ऑफ द वेरिएबल प्रोपोर्शन. दिस लॉ इज बेस्ड ऑन सर्टन एजम्पशन. Assumptions of law of variable proportion. The first one is the, we know it operates in short run. ये law कब operate होता है, कब काम करता है, short run में. Short run में factors are classified. Factors, कुछ factors variable होते हैं और कुछ क्या होते हैं, fixed होते हैं. But long run में हम सारे factors को increase कर सकते हैं, तो all are variables. The law apply to all. ये सभी पे apply होता है, fixed factor including land पे. Under the law of variable proportion, different units of variable factors, हम variable factors को combine करते हैं, किसके साथ combine करते हैं, with the fixed factor के साथ. जैसे land पे production को बढ़ाना है, हम land को increase नहीं कर सकते, land is a fixed factor, क्योंकि short run में land को नहीं बढ़ाया जा सकता, लेकिन हम labor को increase कर सकते हैं. So different units of variable factor can be combined with the fixed factor. Next assumption is This law applies to the field of production only. Next, fifth one is the state of technology. Technology को हमने क्या मानना है, constant मानना है during the operation of this law. And next, it is assumed that all variable factors, जो हम variable factors लगा रहे हैं, जितना efficient first worker था उतना ही second worker है, उतना ही third labor है और उतना ही क्या है, fourth है. All variable factors are equally efficient. Look at the screen. In first column, fixed factor are given. Land is a fixed factor. 1, 1, 1, 1, 1. Because in short period, we can't increase the land. But we can increase the variable factor. We can increase the number of labor. Number of labor ko humne 1 se 2 kiya, 2 se 3, 3 se 4, 4 se 5 and 5 se 6. Then TP. Jab 1 acre land pe 1 labor kaam kar raha tha, to total units kitni thi? 10. 2 लेबर ने काम करना स्टार्ट किया तो टोटल यूनिट 10 से इंक्रीज होकर कितनी होगी, 10 से बढ़ के कितनी होगी, 30. इट मींस इंक्रीज इन प्रोडक्शन. प्रोडक्शन में कितने का इंक्रीज हुआ, 30 - 10 = 20. दिस इज द एमपी, मार्जिनल प्रोडक्शन, एडिशनल प्रोडक्शन. व्हेन लेबर इंक्रीज फ्रॉम 2 to 3, देन प्रोडक्शन इंक्रीज 45 - 30 = 15, देन 52 and 48. इनिशियली प्रोडक्शन इंक्रीज एट अ इंक्रीजिंग रेट 10 to 20, then increase but at a diminishing rate. This is the second phase. 15,
17 एंड एट लास्ट प्रोडक्शन, जो हमारा प्रोडक्शन है बिकम्स नेगेटिव, वो क्या हो गया फाइनली इट बिकम्स नेगेटिव एंड दिस इज द थर्ड फेज. सो हियर आर थ्री फेज. इन फर्स्ट फेज इंक्रीजिंग रिटर्न टू अ फैक्टर, सेकेंड फेज डिमिनिशिंग रिटर्न टू अ फैक्टर एंड थर्ड फेज इज नेगेटिव रिटर्न टू अ फैक्टर. ओके, फर्स्ट फेज किसको डिफाइन कर रहा था? टीपी राइज. जब टीपी राइज होता है एट अ इंक्रीजिंग रेट पे तो एमपीबी क्या हो रहा था? इंक्रीज हो रहा था. सेकेंड फेज डिफाइन, टीपी राइज हो रहा है, टोटल प्रोडक्शन बढ़ रहा है बट एट अ डिक्रीजिंग रेट पे, एमपी डिक्रीज हो रहा है बट इज पॉजिटिव, लेकिन एमपी क्या है? पॉजिटिव है. एंड फेज थर्ड डिफाइन क्या बताता है? टीपी फॉल. जब टोटल प्रोडक्शन गिरना स्टार्ट हो जाता है तो एमपी क्या हो जाता है? मार्जिनल प्रोडक्शन, एडिशनल प्रोडक्शन बिकम्स नेगेटिव. लुक एट द स्क्रीन, दिस इज द कर्व. इन दिस कर्व फेस वन ओ टू क्यू, ओ से लेके ई तक फेस वन है. टीपी इंक्रीज हो रहा है एट एन इंक्रीजिंग रेट, एमपी भी क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है. सेकेंड फेज में बिटवीन ई टू एफ, ई से एफ तक टीपी इंक्रीज हो रहा है डिक्रीजिंग रेट पे, देन एमपी बिकम जीरो. जब टीपी क्या हो जाता है? मैक्सिमम. जब टीपी मैक्सिमम है तो एमपी क्या है? जीरो है. एंड फेज थर्ड, टीपी स्टार्ट्स डिक्रीजिंग. टीपी मैक्सिमम होने के बाद, जी पॉइंट के बाद डिक्रीज होना स्टार्ट हो रहा है. टीपी स्टार्ट डिक्रीजिंग, जब डिक्रीज होता है एमपी नॉट ओनली फॉल्स, एमपी केवल गिर नहीं रहा, एमपी क्या हो रहा है? नेगेटिव हो रहा है. सो दीज आर द थ्री फेसेस. फेस वन इज नोन एज इंक्रीजिंग रिटर्न टू अ फैक्टर, जो ओ से लेके क्यू तक, ओ से लेके ई तक, ओ से लेके ई तक डिफाइन हो रहा है. फेस टू ई टू एफ,